प्यारे बच्चों, एक नई कहानी के साथ हम फिर से हाजिर हैं। बहुत समय पहले की बात है। एक घना और खूबसूरत जंगल हुआ करता था। उस जंगल में हर तरह के जानवर रहते थे। खरगोश, हिरन, हाथी, बंदर और एक बेहद सुंदर मोर। यह मोर बहुत खास था। उसके पंख इतने रंग बिरंगे थे कि सूरज की रोशनी में भी इंद्रधनुष जैसे चमकते थे। लेकिन एक बात और थी, वह अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड करता था। ओह, देखो मुझे! क्या तुमने कभी इतने सुंदर पंख किसी और के देखे हैं? तुम सब कितने साधारण हो। मैं ही असली सुंदरता हूँ इस जंगल की। हम सब अपने अपने तरीके से खास हैं मोर भाई। हा, क्या तुम मजाक कर रहे हो? मेरे पंख देखे हैं, तुम तो सिर्फ दौड़ सकते हो। जानवर चुपचाप वहां से चले जाते हैं। उन्हें मोर की बातें बुरी लगती थी, पर वे उससे कुछ कहते नहीं थे। मोर को लगता था कि सब उसकी तारीफ से जलते हैं। एक दिन आसमान में काले बादल छा गए। ठंडी हवा चलने लगी। जानवर समझ गए बारिश आने वाली है। चलो, सब लोग किसी पेड़ के नीचे छुप जाओ। तेज बारिश होने वाली है। बारिश? मुझे क्या फर्क पड़ता है? मेरी सुंदरता कितनी जबरदस्त है कि बारिश भी उसे नहीं बिगाड़ सकती। सारे जानवर पेड़ के नीचे छुप गए, लेकिन मोर वह तालाब के किनारे अपने पंख फैलाकर नाचता रहा। अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। पानी की बूंदें बड़े बड़े मोती जैसी गिरने लगी। कुछ ही पलों में मोर पूरी तरह भीग गया। नहीं, मेरे पंख इतने भारी हो गए हैं कि मैं उड़ नहीं पा रहा। मोर कीचड़ में गिर पड़ा। उसके चमकते पंख अब गंदे हो चुके थे। वह बहुत दुखी हो गया और अब कोई भी उसकी सुंदरता की तारीफ नहीं कर रहा था। मोर भाई, अब समझ आया। घमंड करना किसी को पसंद नहीं आता। अगर तुम भी सबकी तरह समय पर छुप जाते तो ये हाल ना होता। हम सब मिलकर ही जंगल हैं। कोई एक सुंदर नहीं होता। सबकी अपनी खूबी होती है। मुझे माफ कर दो दोस्तों। मैं समझ गया हूँ कि सच्ची खूबसूरती विनम्रता में होती है, घमंड में नहीं। अब से मैं सबका सम्मान करूँगा। मोर ने दिल से माफी मांगी और सभी ने उसे माफ कर दिया। अब वह पहले जैसा घमंडी नहीं था, बल्कि सभी का सच्चा दोस्त बन गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है, घमंड करने वाला कभी आगे नहीं बढ़ता। विनम्रता और दूसरों का सम्मान ही सच्चा गुण है।